ये क्या, माय गॉड, यहाँ तो मुझे ऑटो रिक्शा दिखाई दे रहा है। वाह, ये देखो दोस्तों, यहाँ तो एक ट्रैक्टर भी है। वाह, यहाँ भी एक ट्रैक्टर। ओ नो नो, ओ माय गॉड, ये क्या, ओ नो, ये क्या है दोस्तों। वाह, ये देखो, गाड़ियाँ में तो बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है। ओ नो नो, मुझे तो इन गाड़ियों की हेल्प करनी पड़ेगी। देखो दोस्तों, गाड़ी में तो बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है। ओ नो, वाह, हमें तो इसकी सफाई के लिए हमें इसको हेल्प करना पड़ेगा। देखो, बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है, इधर देखो। और इस गाड़ी में भी देखो कितने सारे कीचड़ लगे हुए हैं। वाह, ये देखो जेसीबी। वाह, कितना प्यारा जेसीबी है। तो यहाँ भी देखो एक गाड़ी, बड़ी सी गाड़ी है। वाह, ये देखो इतने सारे गाड़ियाँ, लेकिन इसमें कीचड़ कौन लगा दिया। देखो कितना गंदा कीचड़ है। ओ नो, मुझे तो इन सबों की हेल्प करनी पड़ेगी। देखो कितने सारे कीचड़ लगा हुआ है गाड़ियों में। वाह, चलो इन सबों की हम हेल्प करते हैं। देखते हैं आसपास कहीं नदी हमें दिखाई देता है क्या। वाह, चलो देखते हैं। वाह, ये देखो कितना प्यारा नदी। देखो इसके पानी कितने सफेद पानी है। वाह, चलो सारे गाड़ियों को इस नदी में लाते हैं। चलो चलो, बहुत अच्छे। ये देखो, पहले हम ले चलते हैं सीएनजी ऑटो को। देखो हमारे पास एक सीएनजी ऑटो भी है। वाह, चलो पहले हम सीएनजी ऑटो को यहाँ से ले चलते हैं। चलो सीएनजी ऑटो, चलो चलो, तुम्हारे कीचड़ सारे आज साफ हो जाएंगे। चलो चलो चलो, बहुत अच्छे। ये देखो, हमने सीएनजी ऑटो को यहाँ ले आया। चलो इसे धो देते हैं। वाह, ये देखो, ये देखो, हमने सीएनजी ऑटो को पानी में गिरा दिया। वाह दोस्तों, ये देखो, हमारा सीएनजी ऑटो तो अच्छा से धुल गया। ये देखो कितना नया हमारा सीएनजी ऑटो था। वाह, देखो दोस्तों कितना प्यारा सीएनजी ऑटो। चलो इसे नीचे रख देते हैं। वाह, चलो और गाड़ियों को देखते हैं। देखो हमारे पास एक स्वराज ट्रैक्टर। वाह, कितना नया ट्रैक्टर है। चलो पहले इस ट्रैक्टर को हम यहाँ से ले चलते हैं। चलो ट्रैक्टर, चलो चलो, तुम आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम भी आ जाओ। बहुत अच्छे। वाह, ये देखो दोस्तों कितना प्यारा ट्रैक्टर। ओ नो, इसमें भी बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है। ये देखो कितना सारा गंदा कीचड़ है। चलो हम इसको भी अच्छे से साफ कर देते हैं। वाह, ये देखो, वाह, इसके पहिए भी चल रहे हैं। बहुत अच्छे। ये देखो, हमने इसको पानी में गिरा दिया है। अब इसके सारे कीचड़ खत्म हो जाएंगे। ये देखो, वाह, देखते रहो देखते रहो। देखो, वाह, देखो, हमने स्वराज ट्रैक्टर को अच्छे से सफाई कर दिया है। वाह, देखो, अब हमारा गाड़ी कितना प्यारा लगने लगा। वाह, चलो अब किसकी बारी है। वाह, यहाँ देखो, यहाँ एक और ट्रैक्टर है। चलो पहले हम जेसीबी को धोते हैं। चलो जेसीबी, चलो तुम आ जाओ। बहुत अच्छे। चलो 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 चलो, तुम आ जाओ। बहुत अच्छे जेसीबी, बहुत अच्छे। देखो हमने जेसीबी को यहाँ ला दिया है। अब चलो जेसीबी को भी इस वाटर में धोते हैं। वाह, चलो जेसीबी, अब तुम्हें भी धोएंगे। चलो चलो चलो, तुम भी चलो। बहुत अच्छे। ये देखो, हमने जेसीबी को धो दिया। वाह, ये देखो, वाह, देखो कितना नया जेसीबी था। वाह, ये देखो, हमने जेसीबी को कितने अच्छे से साफ कर दिया। चलो अब तुम खुदाई के लिए जाते रहो, जेसीबी जाते रहो। बहुत अच्छे। ये देखो तुम्हारे बाकेट, ओ नो, ओ नो, तुम्हारे बाकेट टूट गए। ओ नो, क्या करें अब। वाह, चलो कोई बात नहीं, इसको हम बाद में बना देंगे। बहुत अच्छे। ये देखो कितना नया जेसीबी है। वाह, चलो अब तुम खुदाई के लिए जा सकते हो। बहुत अच्छे जेसीबी, थैंक यू। चलो अब देखते हैं किसकी बारी है अब। वाह, देखो, चलो पहले बड़े स्वराज ट्रैक्टर को यहाँ से ले चलते हैं। ये देखो, चलो ट्रैक्टर, चलो चलो चलो, तुम्हारी बारी आ गई। चलो चलो, चलते रहो। वाह, ये देखो, ये भी पानी के पास चले आया। वाह, चलो इसे भी तालाब में गिरा देते हैं। बहुत अच्छे। ये देखो, वाह, ये देखो, हमने इसे भी तालाब में गिरा दिया। वाह, चलो अब इसके भी कीचड़ देखो, इसमें बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है। देखो कितना गंदा कीचड़ है। चलो इसे भी धुलाई के लिए ले चलते हैं। बहुत अच्छे। ये देखो, वाह, ये देखो दोस्तों, हमारे कीचड़ तो बहुत अच्छे से साफ हो गए हैं। देखो, वाह, देखो हमारे अब इसमें कहीं भी कीचड़ नहीं लगा हुआ है। देखो दोस्तों, कितने सारे गाड़ियों को हमने धो दिया, अच्छे से सफाई कर दिया। चलो अब इसकी बारी है वेल टंकर की। वाह, चलो चलो चलो, तुम भी चलो। बहुत अच्छे। और हमारे पास एक और कार है। चलो कार, तुम भी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। बहुत अच्छे। ये देखो दोस्तों, इसमें भी कितने सारे गंदे कीचड़ लगे हुए हैं और इसमें भी कितने सारे गंदे कीचड़ लगे हुए हैं। ओ नो, चलो हम इसकी भी सफाई कर देते हैं। ये देखो, हमने हमें भी, वाह, इसमें गिरा देते हैं। और हमारे पास एक और कार है। चलो इसे भी इसमें धो देते हैं। बहुत अच्छे। ये देखो,
हमने इस कार को इसमें गिरा दिया है। वाह, चलो अब इसकी सफाई कर देते हैं। वाह वाह दोस्तों, देखो हमारा गाड़ी तो बिल्कुल साफ हो गया। एक और हमारे पास कार है, चलो इसे भी धो देते हैं। वाह ये देखो, वाह देखो दोस्तों, हमारे सारे गाड़ियाँ साफ हो गया, सारे गाड़ियाँ साफ हो गया। वाह देखो कितने अच्छे से, कितने प्यारे से हमारे सारे गाड़ियाँ साफ हो गया।